ਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਮੁਲਕ ਦੀ ਜੋ ਜਵਾਬ ਮੰਗ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਰਬਰਤਾ ਵੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਕੀ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਨਾਲ ਹੋਈ ਬਰਬਰਤਾ ਦਾ ਬਦਲਾ ਲੈਣ ਲਈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੇ ਵੱਡਾ ਹਮਲਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਰਾਏ ਹਾਂ ਜਾਂ ਨਾ ਚ ਭੇਜ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਾਡਾ ਟੋਲ ਫ੍ਰੀ ਨੰਬਰ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਖੁੱਲ੍ਹਿਆ ਹੋਇਆ 1-0-0-1-0-3535 ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰਘਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜੁੜ ਗਏ ਨੇ ਰਘਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਰਘਵੀਰ ਜੀ ਦਾ ਫੋਨ ਕੱਟ ਗਿਆ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੋ ਉਸ ਵੇਲੇ ਪ੍ਰੋਪਰ ਸਿਗਨਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰੋ ਅਤੇ ਟੀਵੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਗੱਲ ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ ਸਹੀ ਗੱਲ ਹੋ ਸਕੇਗੀ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸਾਡਾ ਟੋਲ ਫ੍ਰੀ ਨੰਬਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਲਈ ਖੁੱਲ੍ਹਿਆ ਹੋਇਆ 1-0-0-1-0-3535 ਸਾਡਾ ਟੋਲ ਫ੍ਰੀ ਨੰਬਰ ਹੈ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ SMS ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਭੇਜ ਸਕਦੇ ਹੋ SMS 'ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਰਾਏ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਅਖੀਰ 'ਚ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਸਾਨੂੰ ਰਘਵੀਰ ਜੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਜੁੜ ਗਏ ਰਘਵੀਰ ਜੀ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਆਪਣੀ ਰਾਏ ਰੱਖੋ ਸ੍ਰੀ ਮਾਨ ਜੀ ਮਤਲਬ ਬਹੁਤ ਮਾੜੀਆਂ ਹਰਕਤਾਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਜੀ ਇਹਦਾ ਜਵਾਬ ਬਹੁਤ ਸਖ਼ਤ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਆਪਣੀ ਰਾਏ ਰੱਖਣ ਦੇ ਲਈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਤਰਨ ਤਾਰਨ ਤੋਂ ਸੁਖਦੇਵ ਜੀ ਜੁੜ ਰਹੇ ਨੇ ਸੁਖਦੇਵ ਜੀ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਹਾਂਜੀ ਬਦਲਾ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜੀ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਤਲਬ ਕਰਨ ਦਾ ਵੇਖੋ ਕਿਹੜਾ ਗਿਰਗਾ ਉਹਦਾ ਜਵਾਨ ਮਾਰਤਾ ਆਪਣਾ ਜੀ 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 ਬਿਲਕੁਲ ਤਾਂ ਸਮਝ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਗੁੱਸੇ ਵਿੱਚ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਇਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਕਾਰਵਾਈ ਦੀ ਮੰਗ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮਹਿਮਾਨ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ RR ਭਾਰਦਵਾਜ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਇਸ ਵਿੱਚ ਜੋ ਹੁਣ ਤੱਕ ਗੱਲਾਂ ਵੀ ਕੀ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਜੋ ਫੌਜ ਨੂੰ ਇੱਕ ਫਰੀ ਹੈਂਡ ਦੇਣ ਦੀ ਗੱਲ ਵੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਪੋਲੀਟੀਸਾਈਜ਼ ਨਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਇਸ ਮੁੱਦੇ ਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਮੰਗ ਜ਼ਰੂਰ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੀ ਹੈ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਜੀ ਮੈਂ 4-5 ਪੁਆਇੰਟ ਬਰੀਫਲੀ ਦੱਸਾਂਗਾ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਇਹ ਕਿ ਅੱਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਮੁੱਦਾ ਹੈ ਇਹ ਐਕਚੁਅਲੀ ਡਿਬੇਟ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸਹਿਮਤੀ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਇੰਟਰਸਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਇਨਵੋਲਵ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਦੂਸਰੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਮੋਰਾਲ ਔਰ ਇੱਜ਼ਤ ਜੀ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਹੋਇਆ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਫੌਜ ਦਾ ਔਰ ਆਮ ਨਾਗਰਿਕ ਦਾ ਮੋਰਾਲ ਬੜਾ ਡਾਊਨ ਗਿਆ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਜ਼ਤ ਨੂੰ ਵੀ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਰਿਸਪੈਕਟ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵੀ ਠੇਸ ਪਹੁੰਚੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਆਮ ਤੌਰ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਪੰਗਾ ਕੋਈ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਕਮਜ਼ੋਰ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਪੰਗਾ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਤਕੜੇ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਪੰਗਾ ਲੈਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਔਰ ਇਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਬਾਰ ਬਾਰ ਪੰਗੇ ਜਿਹੜੇ ਲੈ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਸ ਤੋਂ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਇਹ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੈ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ ਦੀ ਆਰਮੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਫੋਰਥ ਲਾਰਜੈਸਟ ਆਰਮੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਇਹ ਕਾਗਜ਼ਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਇਹ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸਾਡੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨੂੰ ਕਿ ਅਸੀਂ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੈ ਔਰ ਅਸੀਂ ਮਜ਼ਬੂਤੀ ਸ਼ਾਹੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਫੌਜੀ ਹੈ ਬੜੇ ਰਿਸਪੈਕਟਿਡ ਲੀਡਰ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਕਿ ਫੌਜ ਨੂੰ ਫਰੀ ਹੈਂਡ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਇਹਦੀ ਇੰਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਇਹ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਆਲ ਵਿੱਚ ਫੌਜ ਨੂੰ ਫਰੀ ਹੈਂਡ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਇਹ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਹੋਵੇ ਭਾਵੇਂ ਉਹ BJP ਦੀ ਹੋਵੇ ਭਾਵੇਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਹੋਵੇ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਇਹ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਔਰ ਫੌਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੈਸ਼ਨਲ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਫਰੈਂਸਿਸ ਆਫ ਓਪੀਨੀਅਨ ਹੈ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਤਾਂ ਇਹ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਟੀਮ ਵਰਕ ਕਰਕੇ ਯੂਨੀਫਾਈਡ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਿੰਗਲ ਐਫਰਟ ਕਰਾਂਗੇ ਔਰ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਔਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੋਰ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਲੜਾਈ ਵਾਕਈ ਇੱਕ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪਰ ਲੜਾਈ ਦੀ ਮੈਂ ਐਡਵੋਕੇਸੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਪਰ ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਲੜਾਈ ਨੂੰ ਅਵਾਇਡ ਕਰਨ ਲਈ ਜੇ ਅਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਦਿਖਾਈਏ ਕਿ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਮੁਲਕ ਨਿਰਾਸ਼ ਹੋਵੇ ਸਾਡੇ ਫੌਜ ਡਿਸਅਪੁਆਇੰਟ ਹੋਵੇ ਸਾਡੇ ਫੌਜੀ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਧੱਕਾ ਲੱਗੇ ਉਹ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਡਿਪਲੋਮੈਟਿਕ ਐਫਰਟ ਜਿੱਥੇ ਕਰਨੀ ਹੈ ਔਰ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਅਜੇ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਸੀਰੀਅਸਲੀ ਉਸ ਦੇ ਅਲਾਵਾ ਐਕਸ਼ਨ ਓਰੀਐਂਟਿਡ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਔਰ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਵੈਲਿਡ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈਗੇ ਆ
इस उपर भी जरूर चर्चा करनी बनती है। रजिंदर कुमार जी, तुम आई बी स्पैशल डायरैक्टर भी रहे हो, की लगता हूँ तक जो भी कोशिशा रही ने ज सानू ढा कितने लगती है, सानू नुकसान कितने होंगे, पोलिटिसाइजेशन होंगे जो हर मुद्दे का उदो असी ज़्यादा नुकसान झलते हैं ज कार्रवाई दे विच कमी है कितने? देखो सब तक वड्डी गल जिहड़ी तुसीं पुछी है मेरे तो कि जी पोलिटिसाइजेशन तो पोलिटिसाइजेशन जिहड़ी है इस मुद्दे ते पर्टिकुलरली जिहड़े साडे पाकिस्तान नाल तालुकात ने जिवें साडे पाकिस्तान दे नाल चलदा काम उहदे विच पोलिटिसाइजेशन जिहड़ी है साडा सब तो वड्डा दुश्मन है। जदों पाकिस्तान चाहता यही है कि जो भी गौरमेंट हो चाहे यूपीए की हो चाहे एनडीए की हो चाहे बीजेपी की किसी की हो कि पॉलिटिकल पार्टियां आपस में एक दूजे न लड़ती रहन एक दूजे नीचा दिखाण इस मामले से। तो ये जो इंसीडेंट है ये भी इंसीडेंट आई मैं इनू बिल्कुल इस तरीके देखदा कि यह इंसीडेंट जोड़ा है उन्होंने कश्मीर के नाल जोड़ के कर रहे हैं कि तुम हम देखोगे जो कश्मीर का मसला है उत्ते हर पोलीटिकल पार्टी अपने अपने तरीके गल कर रही है, कोई है तो अपनी अपनी पोलीटिकल रोटी सेक रही है, कोई ये नहीं भाई कश्मीर बड़ा सेंसिटिव मामला है तो सारे मिल के गौरमेंट नाल मिल के असी थोड़े देर लिए क्रिटिसिजम जोड़ा है गौरमेंट का क्रिटिसिजम होता रहेगा, देर आर सो मैनी फॉर्म्स वेयर वी कैन क्रिटिसाइज ईच अदर, पर थोड़ी देर लिए क्रिटिसिजम बंद करके साडे गौरमेंट नाल मिल के गल कुछ एक्शन लीए तो जो पोलीटिसाइजेशन बंद हो जाएगी तो पाकिस्तान का आधा हौसला टुट जाएगा। पाकिस्तान का हौसला बढ़ाने में साड़ी पोलीटिकल पार्टीज जिहड़ा ना सब तो वड्डा काम करती है। सैकेंड चीज़ जिहड़ी मैं एक सवाल जिहड़ा आ रहा है कि जंग होनी चाहिए, जंग तो नहीं होनी चाहिए, जंग होएगी भी नहीं, मैं तुहानू दस दिंदा, पर एक दो तीन चीज़ां मैं तुहानू छोटी छोटी दसांगा जंग के बारे। एक तो जिहड़ा सारी दुनिया में पाकिस्तान ने फैलाया हुआ है कि जे हिंदुस्तान के हिंदुस्तान तो पाकिस्तान के अगर कोई छोटी जंग होगी तो फिर तो बाद जो एटमी हथियार यूज होंगे, एटमी हथियार नहीं यूज हो सकते, मैं तुम्हें दस दिना अज भी दस दिना जंग हो ना हो ना पाकिस्तान साढ़े उत्ते एटमी हथियार यूज कर सकता ना असं पाकिस्तान से यूज करा, साड़ी तो पोलिसी है कि असं नहीं यूज करा, पर इस करके सानू डरना नहीं चाहिए भी जंग होगी तो कुछ हो जाएगा, जंग होनी नहीं चाहिए ये बड़ी सही गल है। पर अलावा एक और भी चीज़ है कि लिमिटेड एक्शन लिमिटेड बट डिसिसिव एक्शन कैन बी टेकन एट ए सैक्टर टू सैक्टर लैवल, जिहड़ा किसे फ्रंट ते जिहड़ा है लिमिटेड एक्शन बड़ा स्ट्रोंग लिमिटेड एक्शन जरूर लेना चाहिए। जे असी लिमिटेड एक्शन नहीं लेवांगे तो जब तक साडी असी पाकिस्तान नूं इह नहीं दिखावांगे कि है तुसीं बदमाशी बंद करो तो नहीं तो तुहाडा बहुत नुकसान हो सकता है। असी की कीता 26/11 हो गया बॉम्बे के बाद, असी की कीता 160 बंदे मर गए साढ़े बंबे में आके घुस के कर गए, असी की किया की एक्शन लिया असी, दैट वॉज द सिग्नल टू पाकिस्तान दैट कि असी बड़ा एक कमजोर साइकोलॉजिकली कमजोर मुल्क हाँ, फोर्स साढ़े को कमजोर बेशक नहीं है पर साडा साइकोलॉजिकल मैंटल जो सैटअप है वह बड़ा कमजोर है तो सानू इस मैंटल सैटअप नू स्ट्रोंग करना पएगा, सानू एक्शन लेने पएंगे, हो सकता नुकसान होवे पर नुकसान दी सानू थोड़ा बहुत नुकसान है, इतना वड्डा मुल्क है एक बार का नुकसान सहन चंगा है कि बार बार नुकसान होंदा रहे तो डीमोरलाइज होवे पब्लिक को तो एक नुकसान होना चंगा है, तो इस करके सानू स्ट्रोंग लिमिटेड एक्शन जरूर लेना चाहिए किसी फ्रंट से। जी बिल्कुल, ये दो गल्लां हैगियां, एक तो जिहड़ा है सियासत जिहड़ी हुंदी है वह नुकसान करती, दूसरा एक्शन दी, एक्शन की गल मैं जरूर करूँगा ब्रिगेडियर साहब नाल, उस तो पहला सियासत जिहड़ी गल हो रही है अवेरका साहब ये जिहड़ी गल की जाती है कि क्यों ना सारिया पोलीटिकल पार्टियां इको ही राय रखन किसी इन्ना खास सेंसिटिव मुद्दों के उपर, इस दे उपर तुहाडी की राय है? देखो जिहड़ी अगवाई है वह मौजूदा सरकार ने करनी हुंदी है, जिथे मैं महसूस करदा कि इच्छा शक्ति की कमी है वो चाहते सारी पॉलिटिकल पार्टियां दी मीटिंग बुला लेन, सारा देश इस मामले दे विच इकट्ठा है और देश दे अंदर कोई इस मामले च फर्क है नहीं और सारा देश कहेगा कि ये कार्रवाई बनती है होनी चाहिए है। और दूसरी गल मैं एक गल कहना चाहता कि जड़ा पाकिस्तान है पाकिस्तान हरकतां बार बार करता जा रहा है और असी मूँह वेखते जा रहे हैं और एक किन्ना चिर तक ये चीज़ां बर्दाश्त होनगियां जी, लेकिन मैं एक गल कह रहा कि नो डाउट कि साड़ी आर्मी बहुत स्ट्रोंग है, नो डाउट कि साड़े को अफसर बहुत चंगे है, साड़िया किते ना किते इंटेलिजेंस एजेंसियां दा फेलवर भी सानू नज़र आ रहा है कि साड़े घर दे विच आके चाहे कारगिल होई ते साड़े घर दे विच आके कुट गए, जे ये तीन मौके होए ते साड़े घर च हमले होए, पठानकोट होया ते साड़े घर च हमला होया, बॉम्बे होया ते साड़े घर च आके उन्हें हमला कर दिता। मैं एक गल कह रहा कि सरकार दा मामला नहीं है
कि सरकार बीजेपी की है कि सरकार कांग्रेस की है। मामला सरकार की गल मैं कर रहा, मैं कह रहा कि सरकार की जिम्मेवारी यह बनती है कि भाई सारे देश के दे एक्सपर्ट नूं बुला के सारे बुद्धिजीवियों ना बैठ के गल करके ते एदा एनू अमली जमा पहनाना चाहिदा है। वेरका साहब तुसीं इंटेलिजेंस एजेंसियां दे लाता, इंटेलिजेंस एजेंसियां दे लाता, इंटेलिजेंस दी कमी है। इंटेलिजेंस इक इहो जिहा जमहूरा है जिहनूं जो मर्जी आए मुक्का मार जे है, पर यह दसो तुहाडी गौरमेंट ने इंटेलिजेंस एजेंसियां नूं स्ट्रोंग करन लई की कीता। मैं ते तुहाडी गौरमेंट दे पूरे टाइम 35 साल इंटेलीजेंस एजेंसियों में काम किया है। मैं दसो तुहाडी गौरमेंट ने की किया, मैं सारा पता है कि किया तुमने स्ट्रोंग करने लिए। तुम्हें डीमोरलाइज करने तो इलावा और कोई काम ही नहीं किया। इनफैक्ट एवरी पोलीटिकल पार्टी हैज ट्राई टू डीमोरलाइज द इंटेलीजेंस एजेंसीज वट एवर दे वॉन्ट टू डू। देर आर सर्टन थिंग्स विच हैज टू बी डन इन द नेशनल इंटरेस्ट, बट वी पोलिसाइज ईच एंड एवरी एक्शन ऑफ द इंटेलीजेंस एजेंसीज एंड द सिक्योरिटी फोर्सेज। दैट्स वाई वी आर टूडे वीक। जी जी विरका साहब, देखो देखो गल है, जे तुसी एक गल करोगे कि कांग्रेस टाइम ते की होया, ते कांग्रेस टाइम दे ऊपर सारी दुनिया जानदी है कि इंदिरा गांधी दे टाइम दे ऊपर लखां दी तादाद दे विच पाकिस्तान दे फौजियां नूं सरेंडर किने कराया, बंगलादेश दा पटवारा किदां होया। ਗਰੇਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਪੋਲੀਟਿਸਾਈਜ਼ੇਸ਼ਨ ਦੀ ਤਾਂ ਇਹ ਸਿਰਫ ਅੱਜ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਹ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਆ ਰਿਹਾ। ਅੱਜ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਸਿਰਫ ਅੱਜ ਹੋ ਰਿਹਾ। इस तरह बलविंदर जी, साढ़े राजनीतिक दल और राजनीतिक नेता जो इस तरह दल करते हैं वो पूरे परिपक् नहीं है। नहीं तो किसी भी होर कंट्री इस तरह की गल हों तो वो एकजुट होकर खड़े हो जाते हैं कि भी इस मौके असी एकजुट हाँ, बाकी राजनीति बाद करते रहेंगे। तो इस करके अज मैं भी कोई ऐसी मेरे को कहने बहुत कुछ है, पर मैं ऐसी पार्टी तो भारतीय जनता पार्टी तो उन्होंने प्रतिनिधित्व कर रहा इतने, ते मैं एहोजी कोई गल नहीं करांगा जिहदे नाल उन्हां शहीदां दी शहादत दा अपमान करन वाली गल होवे। चलो ठीक है, ए असी जरूर चाहुंदे आ कि सारियां पार्टियां घट्टो घट्ट ए तां किसे मुद्दे दे उपर जिहड़ी आ इक कंसेंसस दा दिखाउण। चंद्रसुधा डोगरा जी, जिहड़ी है ए पार्टियां खास तौर ते तुहाडी पार्टी उपर वी कई वार इह गल कही गई है कि पोलिटिसाइजेशन हर चीज़ दा कीता जांदा है, भावें कोई भी एक्शन होवे सरकार दा, क्यों ना उत्थे इक कंसेंसस बनाया जावे। जिस तरह रजिंदर जी ने कहा कि जो कुछ सेंसिटिव मुद्दों की गल आती है, चंद्र सुता जी ने आज कुछ नहीं किया। जी देखो, आम आदमी पार्टी के ऊपर एक लांछन लग्या था, और मैं थोड़ा जहा क्लैरिफाई कर देना चाहनी है कि पिछली बारी जो सर्जिकल स्ट्राइक हुई थी उस टाइम क्योंकि वो इन्ना पब्लिसाइज करता मामला, मोदी सरकार ने पूरे देश डंका बजाया है, उदे करके पाकिस्तान ने सवाल पूछने शुरू कर दिया, पाकिस्तान दी मीडिया ने सवाल पूछना शुरू कर दिता कि कित्थे हुई है सर्जिकल स्ट्राइक, उन्होंने आप ही इन्हों नकार दिता। नाउ असी की किया था, अरविंद केजरीवाल ने सिर्फ ये किया था, बहुत अच्छा कदम चक्या है, साड़ी पार्टी प्रधानमंत्री दे नाल है इस इशू ते, लेकिन प्रधानमंत्री नू पाकिस्तान दे मीडिया दा मूँह बंद कर दो, उन्होंने ये जेडे सवाल पूछ रहे हैं उन्होंने मूँह किसी तरह बंद करो। नाउ एदे च क्या माड़ा कहता था, इस चीज नू तोड़ मरोड़ के एदे उपर इन्नी सियासत होई कि जेड़ा गेन्स कीता उस सर्जिकल स्ट्राइक दे जेड़े फायदे होए थे वो सब लुप्त हो गए, इन्नी बयानबाजी हो गई और इन्ना। तो इसी करके आई एम रिक्वेस्टिंग और असी सारे उम्मीद करते हैं कि एक कंसेंसस, किसी ने इत्थे सजेस्ट किया है कि प्रधानमंत्री नू ऑल पार्टी मीटिंग बुलानी चाहिए है, एक कंसेंसस होना चाहिए है कि असी कर रहे हैं कि मोटा मोटा कॉन्फिडेंस इच लो, बिकॉज काफ़ी सारी चीज़ा खुफिया होंदिया है, नहीं भी दस सकते, लेकिन एटलीस्ट पार्टीज नू कट्ठा करो, उना दा कॉन्फिडेंस गेन करो, उना नू दसो की कर रहे, फिर उना दी बिल्कुल सहमति जरूर आएगी, वाई नॉट। लेकिन उदे उपर सियासत जद होएगी तो फिर जिस तरह आई डोंट वॉन्ट टू पॉइंट आउट, लेकिन वॉट टू डू,
कारगिल दे टाइम भी सियासत हुई थी, सानू पता है तबूत जांदे हुंदे थे हर पिंड च। मैं उस टाइम जर्नलिस्ट सीगी और मैं रोहतक च आई रिमेंबर एक रैली मैं कवर कीती थी वाजपेयी जी दी, पिछे जड़ी बड़ी पोस्टर लग्या होया था वो आर्मी चीफ का पोस्टर, सर्विंग आर्मी चीफ का पोस्टर, एंड असी सारे जर्नलिस्ट ने उस टाइम रिपोर्टिंग भी की थी कि ये की हो रहा है, सर्विंग आर्मी चीफ नू चुनाव दे मैदान दे विच इस तरह खिंच के। तो व्हाट आई मीन टू से इज कि ए इस तरह दी चीजा अवॉइड करनी चाहिए ताकि जो भी बहुत जरूरी है मिले है, ठीक है ठीक है, जो भी असी एक्शन लिया है। ब्रिगेडियर कालो साहब जदो असी गल करदे आ फौज दे मोराल दी गल करदे आ पोलिटिसाइजेशन की गल करते हैं तो ये चीज़ा ढा लादियाँ कितना कि सारी जी है फौज के मोराल की गल करिए फिर जो भी वो एक्शन करते हैं जो तो सियासत होनी शुरू हो जाती है तो वह कितना कि जोड़ा असली चीज़ है वह पिछे रह जाती है, सियासत मूहरे हो जाती है। बलविंदर जी तुम बिल्कुल ठीक है, मैं अफसोस न कहना पै रहा है कि असं इतने भी ये प्रोफेसनल मुद्दा हैगा, इतने भी सियासत अपनी कसोड़ रहे आप अपनी पार्टियां की गल्ला शुरू कर दें। मैं ये कहना कि सियासत का किदा असर पैंदा है, कुपवाड़ा चमेजर यादव शहीद हो गया उहदे ते सियासत हो रही है, मैं हुण ना की लवां कि उत्थे ते उहनू शहादत का प्रणाम उहनू एक किस्म का एक शहीद का दर्जा देने की बजाय उत्थे जिहड़े हुल्लड़बाजी सीगे जिन्हां ने कि फौज के उत्ते अंदर जाके फिर पत्थरबाजी गड्डियां ते कीती, उत्थे एक उहनां दा मारिया गया ते उह ते उहदे करके ते पूरे कश्मीर च बंद हो गया, वो ते वास्ते ते ये लड़ाई लड़ रहे ने, मगर जो शहीद है ओदे वास्ते कोई इन्हां दे कोल कोई जज्बा नहीं, सियासत है, दृग विजय कुछ बोलता है और अब्दुल्ला शेख फरूख अब्दुल्ला कुछ बोलता है ते वो सब असर पेगा, ओदा असर फौज दे उत्ते पैंदा है, मनोबल दे उत्ते पैंदा है। क्यों मैं दी एग्जाम्पल देना चाहना, बड़गांव ते जिहड़ी हुण उप चोन होई ते उत्थे जदों के CRPF दे तकरीबन एक टुकड़ी 10-12 जवानों नू 500 दे करीब हुल्लड़बाजियां ने घेराबंदी कर ली और उत्थे बंब सुटे जा रहे सी पेट्रोल बंब और उन्होंने उत्थे अग ला देनी सी, उन्होंने मार मुकाना सी, ते QRT एक मेजर गोगई अपनी टीम लै के हुक्म मिलिया गया एक छोटी सी टुकड़ी 15 दी और उन्हें उत्थे जाके सोचिया जदों के इत्थे ते जे फायर क्योंकि ये कानून नियमावली इंटरनल सिक्योरिटी ड्यूटी किदा कार्रवाई करनी है ये दस्या जांदा है, चेतावनी देनी है दस्या जांदा है, गोली पेट तो थले लगे वो गोली फायर तां करनी आखिर तैयार क्योंकि अपने बच्चे हैगे ने अपने अपने देशवासी ने, उन्हें एक एक्शन लिया और उत्थे उन्हें एक जड़ा के पत्थरबाजी कर रहा सी उन्हें जीप दे अगे बन के जे उन्हें घुमाता ते जे उन्हें जेड़ा खून खराबा होना सी उन्हें रोक लिया। अफसोस की गल है साडे सियासतदान पार्लीमेंट चकर बोलने वास्ते गए किहदे खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए उन्हें शाबाश देने की बजाय उन्हें इनाम ना सम्मानित करने की बजाय कि उन्हें खून खराबा उन्हें 10-12 जेड़े CRP थे उन्हें बचाया, जे वह गोली चला देंदा ते वह चो किन्ने मर जांदे जेड़े 500 साल उन्हें एक समझना होएगा कि देश जवाब जरा ढुकमा जरूर दिता जाएगा। मैं धन्यवाद करूंगा सारे मेहमान का इस सारी जी चर्चा अपनी राय रखने के लिए, उम्मीद असं करते हैं कि मुल्क जरा जवाब मंग रहा जवाब जरा है जल्द तो जल्द दिता जाएगा। जो दर्शकों ने असं सवाल पूछा वह भी मैं जरा जरूर दिखा देना चाहना है, दर्शकों ने सवाल पूछा कि शहीदों नाल हुई बर्बरता का बदला लैण लई पाकिस्तान ते वड्डा हमला होना चाहिए, जिहड़े तुहाडे SMS साडे कोल पहुंचे ने उस दे विच 95% दर्शकों ने अपनी राय हाँ च भेजी है, 5% दर्शकों की राय ना विच आई है।